हेलो फ्रेंड। आज 22 अप्रैल के दिन है और आज 22 अप्रैल के दिन पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो यहाँ पर पृथ्वी दिवस मनाने का एक कारण है कि पृथ्वी की गंभीरता को समझना, पृथ्वी की संवेदनशीलता को समझना। जैसा कि आपको पता है कि पृथ्वी अभी कई विकट समस्याओं का सामना कर रहा है। तो उसमें से प्रदूषण एक बड़ा समस्या है, जल की समस्या भी सामने आता है, ग्रीन हाउस प्रभाव, ये सब बड़ा समस्या है पृथ्वी के सामने। अभी कोरोना काल में ऑक्सीजन का एक भारी किल्लत हो गया है। पृथ्वी पर मुक्त अवस्था में ऑक्सीजन रहने के बावजूद भी आज कोरोना वायरस से संक्रमित पीड़ित रोगियों के लिए ऑक्सीजन की कमी हो गई है। तो जाहिर सी बात है कि प्रकृति या तो पृथ्वी हमारे उत्तरजीविता के लिए, हमारे जीवन को सुरक्षित रखने के लिए बहुत उपयोगी है। लेकिन मनुष्य अपने क्रियाकलापों के द्वारा, अपने ना समझदारी के कारण पृथ्वी को संकट में खुद डाल रही है और जिसका खामियाजा खुद इंसान भुगत रहा है। साथ ही मूक प्राणी भी इसके चपेट में आया है और अपने प्राणों को गंवा रहे हैं। तो आज मैं इस पृथ्वी दिवस के अवसर पर जल से संबंधित समस्या को लेकर आए हैं और एक कविता के माध्यम से मैं इसको बता रहा हूँ। और इस पोयम का नाम है जल है तो कल है, जल है तो कल है। ऐसे पृथ्वी दिवस मनाना सबसे शुरू हुआ 1970 ईस्वी को, और एक बार हुआ था ब्राज़ील के अ, रियो डी जेनेरो जगह पर प्रथम पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। और जो पृथ्वी दिवस का जनक कहा जाता है कैलोड नेल्सन, जो कि 1970 में इन्हीं के अध्यक्षता में सबसे पहले पृथ्वी दिवस मनाया गया था। तो आइए बात करते हैं इस पोयम का। और इस पोयम का शीर्षक है जल है तो कल है। पोयम इस प्रकार से है। जल प्रकृति का है अनमोल उपहार, जिससे मिला मानव को जीवन का आधार। जल प्रकृति का है अनमोल उपहार, जिससे मिला मानव को जीवन का आधार। चाहे मिले न मिले खाने को आहार, जल मिल जाए तो ढो लेती है जीवन की भार। चाहे मिले न मिले खाने को आहार, जल मिल जाए तो ढो लेती है जीवन की भार। जल बहुत न्यारा है, सबके प्राणों से प्यारा है। जल बहुत न्यारा है, सबके प्राणों से प्यारा है पृथ्वी पर जल की भंडार 3/4 भाग, फिर भी लगी है दुनिया में प्यास की आग। है पृथ्वी पर जल की भंडार 3/4 भाग, फिर भी लगी है दुनिया में प्यास की आग। अगर आपको जीना है ज़रूरी तो स्वच्छ निर्मल जल पीना है ज़रूरी। अगर आपको जीना है ज़रूरी तो स्वच्छ निर्मल जल पीना है ज़रूरी। ना करें आप पानी बर्बाद, ना करें आप पानी बर्बाद, इससे होता है दुनिया वालों व प्राणियों का जीवन आबाद। ना करें आप पानी बर्बाद, इससे होता है दुनिया वालों व प्राणियों का जीवन आबाद। जल में इतना बल, जल में है इतना बल, जिसमें छिपी है हर विकट समस्या का हल। जल में है इतना बल, जिसमें छिपी है हर विकट समस्या का हल। अब ना करे ज़्यादा गल, अब ना करे ज़्यादा गल, बंद करे तालाबों नदियों झीलों में बहाना मल। बंद करे तालाबों झीलों नदियों में बहाना मल। अगर बहाओगे जलाशयों में मल, तो तेरी जिंदगी की ढलती जाएगी एक एक पल। और सर्वनाश का आएगा ऐसा कल, और सर्वनाश का आएगा ऐसा कल, जगह जगह बिखरी पड़ी रहेगी मानवीय शवों का दल। अगर बहाओगे जलाशयों में मल, तो तेरी जिंदगी की ढलती जाएगी एक एक पल। और सर्वनाश का आएगा ऐसा कल कि जगह जगह बिखरी पड़ी रहेगी मानवीय शवों का दल। दुनिया में लगी है धनार्जन की होड़, दुनिया में लगी है धनार्जन की होड़। उद्योगपति उद्योगों के विषैली जल को देते हैं नदियों की ओर मोड़। दुनिया में लगी है धनार्जन की होड़, उद्योगपति उद्योगों की विषैली जल को देते हैं नदियों की ओर मोड़। और जिससे सैकड़ों जलीय जीव देती है अपने प्राणों को छोड़, जिससे सैकड़ों जलीय जीव देती है अपने प्राणों को छोड़। और अस्पतालों में भी लग जाती है रोगियों की होड़, और अस्पतालों में भी लग जाती है रोगियों की होड़। मानव तुम कैसा है मानव, मानव तुम कैसा है मानव, तुम बन गए हो स्वार्थी, तुम बन गए हो स्वार्थी। तेरे कारण दुनिया में छाई है जल संकट, तेरे कारण दुनिया में छाई है जल संकट। जल के बिना मूक पशु पक्षियों को उठ रही है अर्थी। तुम बन गए हो स्वार्थी और जल के संकट, अरे तुम बन गए हो स्वार्थी, तेरे कारण दुनिया में छाई जल संकट। और जल के बिना मूक पशु पक्षियों को पशु पक्षियों की उठ रही है अर्थी। करके तुम प्रकृति से खिलवाड़, जीवन रहे हो तुम अपनी बिगाड़। करके तुम प्रकृति से खिलवाड़, जीवन रहे हो तुम अपनी बिगाड़। अब तुम अब तुम जल बर्बाद करना छोड़ो, अब तुम जल बर्बाद करना छोड़ो और प्रकृति से नाता जोड़ो। विश्व कल्याण की ओर खुद को मोड़ो। आज से तुम कर लो प्रण, आज से तुम कर लो प्रण, करेंगे वर्षा ऋतु में खूब जल संग्रहण। आज से तुम कर लो प्रण, करेंगे वर्षा ऋतु में खूब जल संग्रहण। और होने से बच सके सकल विश्व के प्राणियों,
की प्राण हरण, और होने से बच सके सकल विश्व के प्राणियों की प्राण हरण। और ले लो तुम प्रकृति के शरण, ले लो तुम प्रकृति की शरण, दूर रहेगी तुमसे मरण। ले लो तुम प्रकृति के शरण, दूर रहेगी तुमसे मरण, ताकि खुशी खुशी कर सको तुम भविष्य वरण, ताकि खुशी खुशी कर सको तुम भविष्य वरण। तो ये था मेरा छोटा सा पोयम, जल है तो कल है। और ये पोयम लिखने का मेन कारण था सेव वाटर सेव लाइफ। जल है तो कल है, जल है तो जीवन है।